शाम, बारिश थमी, मिट्टी की खुशबू, नील, रोजी छत पर। बस दूर से बारिश की बूंदों की टपकने की आवाज आ रही थी। बस दूर से बारिश की बूंदों की टपकने की आवाज आ रही थी। बस दूर से बारिश की बूंदों की टपकने की आवाज आ रही थी। रोजी के गीले बाल उसके चेहरे से चिपके हुए थे। नील ने धीरे से उसकी ओर हाथ बढ़ाया और उसके बाल कान के पीछे कर दिए। उस स्पर्श से रोजी का दिल तेजी से धड़क उठा। नील फुसफुसाया, रोजी, मैं अब और नहीं रुक सकता। रोजी ने उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में चाहत साफ झलक रही थी। बिना कुछ कहे उसने अपनी पलकें झुका ली। रोजी ने उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में चाहत साफ झलक रही थी। बिना कुछ कहे उसने अपनी पलकें झुका ली। रोजी ने उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में चाहत साफ झलक रही थी। बिना कुछ कहे उसने अपनी पलकें झुका ली। रोजी ने उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में चाहत साफ झलक रही थी। बिना कुछ कहे उसने अपनी पलकें झुका ली। नील ने उसका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया और धीरे से होंठों पर किस किया। लेकिन यह कोई मासूम पल नहीं था। यह किस गहरी और पैशनेट होती चली गई। नील ने उसका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया और धीरे से होंठों पर किस किया। लेकिन यह कोई मासूम पल नहीं था। यह किस गहरी और पैशनेट होती चली गई। दोनों की सांसें तेज हो गईं। दिलों की धड़कनें एक दूसरे से टकरा रही थी। दोनों की सांसें तेज हो गईं। दिलों की धड़कनें एक दूसरे से टकरा रही थी। रोजी ने नील को अपनी बाहों में कस लिया और नील ने उसे और करीब खींच लिया। उनकी किस लंबी, गहरी और चाहत से भरी हुई थी। रोजी ने नील को अपनी बाहों में कस लिया और नील ने उसे और करीब खींच लिया। उनकी किस लंबी, गहरी और चाहत से भरी हुई थी। बारिश की हल्की बूंदें फिर से गिरने लगीं, जैसे आसमान भी उस लम्हे में शामिल हो गया हो। जब दोनों अलग हुए, रोजी की सांसें अभी भी तेज थीं। उसने नील की आंखों में झांकते हुए धीरे से कहा, अगर ये पहली किस थी तो मैं सोच भी नहीं सकती आगे कितना पागलपन होगा। नील मुस्कुराया और उसके माथे पर हल्की सी किस देते हुए बोला, अगर ये पहली किस थी तो मैं सोच भी नहीं सकती आगे कितना पागलपन होगा। नील मुस्कुराया और उसके माथे पर हल्की सी किस देते हुए बोला, ये तो बस शुरुआत है रोजी।